अरे ये चिड़िया तो सारे मक्के खा जाएंगी। सोचा था इससे मक्के की रोटी बनाऊंगी। इतनी मेहनत से सुखाए थे, आधे तो खत्म हो गए। अब मम्मी जी हिसाब मांगेंगी तो मैं क्या बोलूंगी? अगर सासू माँ ने देखा, सीधा डांट पड़ेगी। जो बचा है पहले इसे बचाना पड़ेगा। जल्दी जल्दी पीस लिया, इससे पहले कोई देख ले। नमक, मिर्च, अजवाइन डालकर मिक्स किया है। जल्दी जल्दी सीधे गरम तेल में कुरकुरी बना दी। और इतनी क्रिस्पी बनी कि सब खाते रह गए। सोचा था खराब हो जाएगा, लेकिन मैंने तो फेमस डिश मक्के की कुरकुरी बना दी।